गाइस आप लोग अपनी बाइक में ट्राई कर सकते हैं, जिसमें फुल सिस्टम है, मतलब आ जाती होगी, कोई दिक्कत नहीं है। बट ये मेरे ख्याल से फार्मूला सब में लगेगा, हल्का सा थ्रॉटल इनपुट देना है और पड़ होती रहेगी। गाइस ये मेरी KTM में नहीं होती, KTM में मैं जब कम RPM पे होता हूँ, जब वो हल्के वाले जब पॉप्स आते हैं वही आते हैं। तेज़ वाले पॉप्स मैंने आज तक ट्राई नहीं किए उसमें, बट इसमें हाँ इसमें आते हैं। फुल सिस्टम में नहीं, फुल सिस्टम होता तो आते हैं। बहुत ज़्यादा आसान ट्रिक है गाइस, बहुत ज़्यादा आसान, मतलब मेरे को नहीं लगता कि ज़्यादा मुश्किल है। और हल्के गियर वाले अगर मैं आप लोगों को सुनाऊं तो मतलब जैसे कम RPM वाले, ये तो कम हो जाते हैं, मतलब ये लाउड रहते हैं। अगर कम गियर पे हूँ तो लाउड रहते हैं, वैसे लाउड नहीं रहते। बट हाँ हल्के हल्के पॉप्स तो आते ही है। देखो देखो बहुत लाउड भाई। भाई साहब मतलब पूरे पूरे गाइस ये फील होते हैं। अगर पीछे कोई चल रहा होगा ना आपके तो पूरे पूरे फील होते हैं उसको। मतलब मैंने देखी है मेरी जब बाइक जब कोई गियर डाउन करता है तो ऐसी आवाज़ आ जाती है। और मैंने गाइस किसी और बाइक में ट्राई नहीं किया, मैंने अपनी बाइक में ट्राई किया तो मेरे को पता है कि हाँ कैसे आते हैं। अब दूसरी बाइकों का मेरे को नहीं पता, बट हाँ इसका पता है कि अगर आप हल्का सा इनपुट दोगे थ्रॉटल तो हाँ पॉप्स आने लग जाएंगे। अब मैं एक बार ये चाहता हूँ कि रात में ट्राई कर लूँ, कोई है नहीं मेरे साथ, वरना मैं रात में जरूर ट्राई करता हूँ। देखना कैसे फील कर पा रहे हैं। तो ये मैंने चीज़ नोटिस की तो मैंने सोचा आप लोगों को बताऊं। मतलब ये बहुत पहले से करता आ रहा हूँ। तेज़ वाली स्पीड वाली तो मैंने अभी कुछ टाइम पहले नोटिस करी, बट ये जो कम स्पीड वाली पॉप्स है ना वो मैंने अपनी गाड़ी में नोटिस किए। मतलब मैंने और किसी गाड़ी में नोटिस नहीं किए। किसी में फुल सिस्टम लगाओ तो उसमें इतने ज़्यादा पॉप्स नहीं आते। हमारी MT में ऐसे ही है कि बहुत ज़्यादा पॉप्स है भाई, बहुत ज़्यादा। आप नोटिस कर पा रहे होंगे। अगर जैसे कम RPM भी रखूँगा ना तो भी इतने पॉप्स आएंगे कि मतलब अलग ही। और पीछे वाला जो देख रहा होगा भाई साहब उसको तो अलग ही लगेगा कि कितने ज़्यादा आवाज़ आ रही है, कितने ज़्यादा मतलब पॉप्स आ रहे हैं। बट मैंने इसमें से ये नहीं देखी कि कोई आग भी निकलती हो ऐसा कुछ। देखो पॉप ये पटाखे मारती थी कभी कभी गाइस, खुद ही अपने आप ही। देखो हल्का थ्रॉटल दिया, आगे भी नहीं आ रही है बट हल्का सा आ रहा है वो। अब देखो छोड़ दिया। देखो ये वाली चीज़ होती है, ये ट्रिक है कि मतलब हल्का थ्रॉटल दो पट बोलती हो जाएगी। तो बहुत बढ़िया लगी। मतलब तेज़ स्पीड में हो तो आप लोग कर सकते हो। हाँ बट गाइस मेरे को अभी तक ये नहीं पता कि हार्मफुल है कि नहीं है। मतलब अभी तक तो मेरी बाइक को कुछ हुआ नहीं है जब से मैं यूज़ कर रहा हूँ। अब वो हल्के वाले तो खुद ही आते हैं, मैं कुछ करता भी नहीं हूँ। देखो आ रहा हूँ भाई सामने ये रॉयल एनफील्ड चल रही है, इसी की धक धक और ही आ रही है। चलो आप लोग को और एक बार सुना। बहुत लाउड। तो गाइज आप लोगों को बताना आप लोगों को ये वीडियो कैसी लगी। मतलब ये छोटी सी चीज़ थी जो मेरे को आपके साथ शेयर करनी थी। और ये क्रैकल्स हाँ गाइज बहुत ज़्यादा लगते हैं। मतलब हेलमेट में मैं पहना हूँ तो मेरे को लग रहे हैं, पीछे वाले को तो और ज़्यादा लगते हैं।
तो ये चीज़ है, ये चीज़ मैंने नोटिस करी। आप लोग बताना, आप लोग अपनी बाइक में ट्राई करना, अगर आते हैं नहीं आते हैं कमेंट में ज़रूर बताना। बाकी चलिए इस वीडियो में रखते हैं, मिलते हैं अच्छे ब्लॉग में। बाय बाय, टेक केयर एंड स्टे सेफ।